अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपके पास पे टिकटॉक में म्यूजिक एड फेवरेट करने का प्रॉब्लम आ रहा है तो आज की वीडियो आपके लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप अपना म्यूजिक एड फेवरेट कर सकते हो। सिर्फ 2 मिनट में मैं आपको ये मसला हल करके दूंगा और इंशाल्लाह ताला ये सेटिंग आपको वर्किंग भी आपके पास करेगी। अगर ना करे तो मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, कोई भी मसला नहीं है। सो चलो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। और आज की ये जो वीडियो होने वाली है बहुत ही छोटी होने वाली है, क्योंकि बिना टाइम आपका वेस्ट किए मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप भी जो है अपना एड फेवरेट वाला ये जो इशू आता है, आपके पास प्रॉब्लम आता है, इसको आप सोल्व कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 2 या 3 मिनट में। सो चलो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर सकते हो। तो दोस्तों हम आ चुके हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले तो आपको अपना टिकटॉक ओपन कर लेना है। देन उसके बाद यहीं पर मैं आपको कुछ सेटिंग्स समझाने जा रहा हूँ जिनको आपको बिल्कुल ही ध्यान से देखना होगा, और क्योंकि ये सेटिंग्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आपके पास ये वाला मसला आ रहा है ना, तो आपको यहाँ पर 2-3 मिनट अपने ज़ाया करने होंगे और इंशाल्लाह ताला आपका मसला हल हो जाएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं एक म्यूज़िक में आ चुका हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मैं यहाँ पर एडेड टू फेवरेट पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जो है हमारा जो सॉन्ग है वो फेवरेट होना चाहिए। ठीक हो गया। तो यहाँ पर मैं जैसे ही कोशिश करता हूँ फेवरेट करने की, तो सबसे पहले यहाँ पर मैं फेवरेट लिस्ट में आ चुका हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास कुछ भी शो नहीं हो रहा है। आपके सामने लाइव प्रूफ आपको दिखा रहा हूँ ताकि थोड़ा बहुत आपको यकीन हो सके, तो आप भी अपने टिकटॉक की ये वाली सेटिंग करके अपना मसला हल करें। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप लाइव प्रूफ देख सकते हो। उसके बाद आपको करना क्या होगा, सिंपली आपको बैक आ जाना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको 3 डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे, तो उन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर अकाउंट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप चले आओगे डायरेक्ट अपनी सेटिंग की तरफ। ठीक हो गया। तो यहाँ पर सिंपली आपको चौथे नंबर पर दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है स्विच टू पर्सनल अकाउंट। देन उसके बाद आपको यहीं पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप स्विच टू पर्सनल अकाउंट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने ये वाला एक ऑप्शन आ जाएगा जो कि आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हो। तो यहाँ पर लिखा हुआ है स्विच टू पर्सनल अकाउंट। तो सबसे पहले आपको इसको करना क्या होगा, यहाँ पर स्विच एनीवे पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपका जो है बिजनेस अकाउंट है वो आपके नॉर्मल अकाउंट में तब्दील हो जाएगा, जिसके बाद आपका ये एड फेवरेट वाला जो भी आपका प्रॉब्लम आता है वो हल हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। फिर से मैं एक म्यूजिक में चला आया हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर इसको मैं जो है ऐड फेवरेट कर रहा हूँ और उसके बाद जो है मैं बैक आ जाता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से आपका जो है ऐड फेवरेट हो गया होगा। तो सिंपली यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्लस वाले बटन पर क्लिक करके यहाँ पर मैं आ जाता हूँ सेटिंग में। तो सबसे पहले दोस्तों तो यहाँ पर मैंने अपनी एक पिक्चर लगा दी है। देन उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है ऐड साउंड। तो सिंपली यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर सेटिंग में चला आता हूँ साउंड वाली में। तो यहाँ पर ही मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा म्यूजिक ऐड फेवरेट में आता है कि नहीं आता है, सारा मेथड आपको पता चल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर लिखा हुआ है फेवरेट, तो सिंपली यहाँ पर मैंने इस पर क्लिक कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हो जिस भी म्यूजिक पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर आ चुका है, जो कि आप अपनी वीडियोज में, पिक्चर्स में, हर चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फेवरेट जो है हमारा जो भी सॉन्ग अब हम करना चाहें तो यहाँ पर हो जाएगा, कोई भी बड़ा मसला नहीं है और यह बहुत ही आसान सेटिंग है। और आपने भी कभी ना कभी तो अपना टिकटॉक अकाउंट जो है बिजनेस अकाउंट में तब्दील कर लिया होगा, जिसकी वजह से आपके पास जो है पर्सनल अकाउंट नहीं रहा होगा ना, इसीलिए आपके पास कोई भी म्यूज़िक या कोई भी चीज़ फेवरेट नहीं हो रही होगी। ठीक हो गया। तो अब ये सेटिंग आपको लाजमी से कर लेनी है। इंशाल्लाह ताला आपको इस सेटिंग से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और आप कोई भी म्यूज़िक हो या कोई भी शायरी हो या तो कोई भी पोइट्री हो तो आप इसकी मदद से अपनी एड फेवरेट कर सकते हो और यह सेटिंग बहुत ही कमाल की है। सो खैर दोस्तों, कुछ इस तरीके से आप भी जो है अपने म्यूजिक का एड फेवरेट सेट कर सकते हो। और उसके अलावा जो है मैंने आपको इसी वीडियो में प्रूफ भी दिया है। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये बहुत ही आसान था। सिर्फ आपको अपने टिकटॉक अकाउंट में एक सेटिंग करनी होती है और आपका भी ये मसला हल हो जाता है। कोई बड़ी बात नहीं है, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। आप सिर्फ ये 2 या 3 मिनट में अपना मसला हल कर सकते हो और इंशाल्लाह ताला ये सेटिंग सबके पास वर्क करती है, क्योंकि मैंने रिसर्च करके इस पर फिर एक वीडियो बनाई है ताकि आपका खुद का भी काम हो सके। और आप कमेंट सेक्शन में मुझे लाजमी बताना कि ये सेटिंग आपके पास वर्क कर रही है या तो नहीं कर रही है। हर किसी के पास वर्क करती है, आप ट्राई लाजमी से करना। ठीक हो गया। सुबह की वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।